हेलो माय डियर फ्रेंड, कैसे हो सारे। फिलहाल तो सारे तगड़े और मस्त होंगे। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे स्वराज और ऊपर से बिग टाली। तो गाइस इसको ले चलना है हमें दूसरे वाले घर। देख रहे हो गाइस, ट्रैक्टर उठ जा रहा है भाई। परसों वाले वीडियो में देखेंगे तो आप, उसमें अर्जुन था गाइस, उसका टायर्स उठ ही नहीं रहे थे आगे। स्वराज का पता नहीं क्यों यार टायर्स उठ जा रहे हैं, इसका बार बार यही होता है, स्वराज के टायर्स उठ जाते हैं आगे से। देखो देखो देखो, अप डाउन होता है क्या? ये होता है इसमें, ये डाउन होता है। अबे भाई गड़बड़ हो गया। देखो पीछे चला जाता है कि नहीं। चला गया गाइस। अभी हम दिक्कत में आ गए थे गाइस। जो है ना, काफ़ी ज़्यादा गड्ढा है अभी। पूरा टाली जब फंस जाता है ना तो काफ़ी दिक्कत हो जाता है निकालने में। ये ज़्यादा गड्ढा है भाई, इसमें जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। आगे बिना देख के जा रहे हैं हम लोग। पीछे जाना पड़ेगा। स्लो क्यों चला रहा हूँ पता है? इसके टायर्स बार बार उठ जा रहे गाइस, इसकी वजह से हम स्लो चला रहा हूँ इसको। भाई चढ़ान, ओ भाई टाली पलट ना जाए। नहीं पलटेगी गाइस।
तो गाइस हमें सर्दी हो गया है काफ़ी भयंकर वाला। भाई ट्रैक्टर रुक गया क्या? हटो देखो मैं खुदाइयों का पापा आ गए थे गाइस। पापा दीदी ने कहाँ आ रहे हैं? तो गाइस ट्रैक्टर रुक गई थी अपनी, अब लेके चलते हैं। ओके चलते हैं। तो गाइस जो सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दे मेरे चैनल को। देख रहे हो उड़ गया ना उसका हैंडल, मतलब कि पहिया आगे का, देख रहे हो? अभी अभी उड़ा जाएगा। अभी एक दिन फंस गए थे भाई, पापा ना आ जाए डर रहे, पापा हरी बगल घूम रहा है। देख रहे हो भाग चल ही नहीं रहा। अबे गया गया गया, फिर कल की तरह ही चला जाएगा। गाइस एकदम मूड पे बचे हम। अबे तो गाइस देख सकते हैं आप, ये हमारे यहाँ ट्रक का आवाज़ है गाइस। बिग टाली के साथ हम जाएंगे ना ट्रिप पे, तो कभी कंप्लीट नहीं होगा गाइस, क्योंकि फंस जाएंगे हम उधर ही ट्रिप पे। तो गाइस देख सकते हो कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है भाई अपने को। तो गाइस मिशन को किया कंप्लीट। मिशन क्या वही था जो पहले वाला। तो हो गया अपना। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। ओके थैंक यू।